मेरे बेटे को ज़ुकाम था तो ये मैंने एक जो है वो अनियन लेके इसके पाँव के नीचे रखा और इसको इस पर मैं इसको सॉक्स पहना। सो दिस इज़ गोइंग टू वर्क। पहले सॉक्स पहना लेते हैं इसको करके। वाई मामा, ये इसको हम पहले सॉक्स पहना लेते हैं, ठीक है। फिर हम सॉक्स के दरमियान ये इसका रख लेते हैं, ठीक है। अनियन, यस अनियन। इट्स गोइंग टू हील योर कफ, सोर थ्रोट एंड योर फ्लू। ओके, ये हो गया। एंड देन इसके लिए भी, दूसरे पाँव के लिए भी ऊपर करें कैमरा हसान, ऐसे करें, ठीक है। और ये आपके दूसरे पाँव के नीचे भी इसको मैं ऐसे करके